نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم آج کے درس میں سورة حج کی آیت نمبر 26 تا آیت نمبر 29 گزشتہ آیت میں مسجد حرام یعنی کعبہ شریف کا تذکرہ آیا ہے اللہ رب العزت کا یہ گھر اللہ کی عبادت کے لیے بنایا گیا ہے جس میں مقامی لوگوں کا اور باہر سے آنے والوں کا مساوی حق ہے جہاں عبادت کے لیے آنے والوں کو روکنے کا کسی کو حق نہیں مگر مشرکین مکہ نے اس پاکیزہ اللہ کے گھر کو بتوں کی گندگی سے آلودہ کر دیا تھا اور جو اس کا مقصد تھا وہ فوت ہو گیا تھا مسلمان یہاں عمرہ کرنے کے لیے آنا چاہتے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں مگر مشرکین نے حدیبیہ کے مقام پر ان کا راستہ روک دیا تھا اب ان آیات میں اس پاک گھر کا تذکرہ کیا جاتا ہے اور ساتھ ہی حج کے ضروری احکام بھی بیان کیے جاتے ہیں سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی مکہ والوں کو اپنا ایک احسان یاد دلاتے ہیں فرمایا وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ ذرا اس واقعے کو دھیان میں لاؤ جبکہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کے لیے بیت اللہ کی جگہ کو واضح کر دیا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ رب العزت کے حکم سے اپنی اہلیہ محترمہ حضرت ہاجرہ رضی اللہ عنہا اور اپنے شیرخوار صاحبزادے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ملک شام سے لا کر جہاں آج کعبہ شریف ہے یہاں پر بسایا تھا اس وقت یہ جگہ ویران اور غیر آباد تھی اور پانی کا نام و نشان تک نہ تھا اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل کی ایک شاخ کے بسنے کے لیے یہ مناسب جگہ تجویز فرمائی تھی کیونکہ یہاں بیت اللہ تھا جو کہ حضرت نوح علیہ السلام کے طوفان کے وقت اٹھا لیا گیا تھا اور اب وہ دوبارہ تعمیر کیا جانے والا تھا گو کہ بیت اللہ کی عمارت سیلاب کی نظر ہو چکی تھی اور اس کے نشان تک مٹ چکے تھے مگر اس جگہ کا تقدس باقی تھا اور لوگ وہاں آ کر دعائیں مانگا کرتے تھے اب اللہ رب العزت نے اس جگہ کو اور اپنے گھر کو ہمیشہ کے لیے آباد کرنا تھا تو اس کے لیے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا انتخاب فرمایا اور اس کے بعد جو یہاں پر بسے گا وہ بیت اللہ کی دینی اور دنیاوی برکتوں سے بہرور ہوگا اور انہی دو بزرگوں یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے قریش مکہ ہیں اور انہی کی دعاؤں سے خوش و خرم زندگی بسر کر رہے ہیں لیکن انہوں نے اس نعمت خداوندی کا حق اس طرح ادا کیا کہ ملت ابراہیمی سے منحرف ہو گئے ظلم اور گمراہی کو اپنا شیوا بنا لیا جس دین حق کے قیام کے لیے یہ عبادت گاہ بنائی گئی تھی اس کو بت پرستی کا مرکز بنا دیا اور جو نعمتیں ان کو عطا کی گئی تھیں وہ عطا شدہ نعمتوں یعنی اپنی ساری طاقتوں کو اسلام کی مخالفت میں خرچ کرنے لگے
भारत और जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्ला शरीफ की तामीर मुकम्मल कर दी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इस मरकज़ तौहीद को तैयार कर लिया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तीन अहकाम दिए। पहला हुक्म ये दिया कि अल्लाह तुशरिक बी शैआ, मेरे साथ किसी को शरीक न बनाना। ये ज़मीन पर मोहतरम तरीन खित्ता और किबला है, ये घर अल्लाह की खास इबादत के लिए है, इसमें शिर्क का शायबा तक नहीं होना चाहिए। इस घर की बुनियाद अल्लाह की तौहीद पर रखी गई है, लिहाजा इसको शिर्क की आलूदगी से पाक रखो, क्योंकि यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खास रहमतों का नुज़ूल होता है और इबादत करने वालों की दुआएं यहाँ पर कबूल होती हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस घर की तहारत और पाकीजगी का हुक्म दिया। दूसरा हुक्म दिया वत्तहिर बैती लित्तौइफीन, मेरे घर यानी बैतुल्लाह शरीफ को तवाफ करने वालों के लिए पाक व साफ रखो। शिर्क की बातनी निजासत का जिक्र पहले हुआ और अब फरमाया कि हरम पाक जाहरी निजासत से भी पाक होना चाहिए ताकि यहाँ आकर तवाफ करने वालों को कोई तकलीफ और कोई दिक्कत महसूस न हो। तवाफ करना भी नमाज की तरह एक इबादत है, जिस तरह नमाज के लिए जगह का पाक होना ज़रूरी है, इसी तरह तवाफ के लिए बैतुल्ला शरीफ और उसके इर्द गिर्द मतवाफ का पाक होना भी ज़रूरी है। नमाज और तवाफ में इस कदर फ़र्क है कि नमाज में इंसान बातचीत नहीं कर सकता, जबकि तवाफ के दौरान बवक्त ज़रूरत कलाम कर सकता है, बात कर सकता है। तो फरमाया कि बैतुल्लाह की पाकीज़गी तवाफ करने वालों के लिए भी ज़रूरी है, वलक़ाइमीन और क़याम करने वालों के लिए भी ये पाकीज़गी ज़रूरी है, और क़याम से मुराद नमाज के लिए क़याम भी हो सकता है और एतकाफ़ भी मुराद हो सकता है। और फिर फरमाया व रुकाई सुजूद, रुकू व सुजूद करने वालों यानी नमाज पढ़ने वालों के लिए भी हरम पाक की तहारत ज़रूरी है, पाकीज़गी ज़रूरी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि मेरे घर की ज़ाहरी और बातनी तहारत का एहतमाम होना चाहिए, यानी इन सब का कामों के लिए तवाफ है, एतकाफ है, नमाज है, रुकू सुजूद हैं, तो इनके लिए इस घर को ज़ाहरी और बातनी गंदगियों से पाक रखने का हुक्म दिया गया। ज़ाहरी गंदगी ज़ाहरी नापाकी है और बातनी गंदगी शिर्क की आलूदगी है। तीसरा हुक्म हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये दिया वअज़्ज़िन फ़िन्नास बिल हज, और लोगों में हज का ऐलान कर दो कि लोगो अल्लाह का घर तामीर हो चुका, आओ अब इस घर का हज करो। मुफस्सिरीन इकराम फरमाते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अर्ज़ किया कि मेरे परवरदिगार, यहाँ कोई आबादी तो मौजूद नहीं, इस बेआबाद जंगल में आपके घर के करीब हम बाप बेटे के सिवा और कौन है जो इस ऐलान हज को सुनकर हज करने के लिए आएगा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि इब्राहीम आपका काम सिर्फ ऐलान करना है, या अय्युहन नास फ़क़द फ़र्द अलैकुमुल हज, लोगों तुम पर अल्लाह ने हज को फर्ज करार दिया है, तुम ये ऐलान कर दो और इस ऐलान को लोगों के कानों तक पहुंचाना मेरा काम है। चुनांचे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जबल अबी कुबैस पे खड़े होकर ये ऐलान फरमाया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह आवाज रुए जमीन के तमाम इंसानों तक, माओं के रहमों में मौजूद बच्चों तक, और फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त से सारी नस्ल इंसानी तक पहुंचा दी। तो चुनांचे जिसने ये आवाज सुनी वो लबैक कहता हुआ जरूर इस मकाम तक पहुंचेगा। मुफस्सिरीन इकराम फरमाते हैं कि हर इंसान ने इस आवाज को सुना, ख्वाब वक्त ऐलान वो पैदा हो चुका था या बाद में पैदा होने वाला था, मगर उनको इसका इदराक नहीं है। इस मादी दुनिया में आकर हम बहुत सी चीज़ों का इदराक खो बैठते हैं। मसलन सूरत आराफ में गुजर चुका कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम नौ इंसान से अहद लिया था, जिसको अहद अलस्त कहा जाता है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त से क़यामत तक पैदा होने वाली उनकी औलाद की तमाम रूहों को जमा फरमा कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहद लिया था, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। तो तमाम अरवाह इंसानी ने इसका जवाब दिया था, बला क्यों नहीं, आप ही हमारे रब हैं।
तो अब ये अहद किसी को भी याद नहीं है। ये तो आलम अरवाह की बात है, मगर हम रोजाना देखते हैं दुनिया में ऐसे वाकयात पेश आते रहते हैं कि बाज वाकयात का इदराक नहीं रहता। मसलन कोई आदमी भी अगर बड़ा हो जाए तो अपने बचपन की बात को जहन में नहीं ला सकता कि उसने सबसे पहले बोलना जब सीखा था तो पहला लफ्ज कौन सा सीखा था, वो अपने वालिद से सीखा था या वालदा से सीखा था या अपने उस्ताद से सीखा था। बल्कि जब उसने पढ़ना शुरू किया अलिफ बातात, वो ये नहीं बता सकता कि ये हरूफ में से पहले हरूफ उसने किससे सीखे थे, क्या घर से सीख कर गया था या मदरसे और स्कूल में जाकर सीखा था। बड़े बड़े दुनिया में ज़हीन लोग हैं मगर इस बात का जवाब नहीं दे सकते। तो इस तरह ऐलान हज सुना तो हर एक ने था मगर अब याद नहीं रहा कि वाकई उसने किसी वक्त हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ से ये ऐलान सुना था। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, ए इब्राहिम आप हज का ऐलान कर दें और उसका नतीजा ये होगा, यातूक रिजाला, लोग तेरे पास हज के लिए पैदल चलकर भी आएंगे बड़े जौक और शौक के साथ, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की रट लगाते हुए पैदल भी पहुंचेंगे। वाला कुल्ले गामिर, और दुबली पतली ऊंटनियों पर सवार होकर भी आएंगे, क्योंकि उस जमाने में सवारियां यही थी, ऊंट थे या घोड़े थे या खच्चर थे, यही सवारियां हुआ करती थी। और फरमाया, या अतीन मिन कुल्ल फज्जिन अमीक, लोग तुम्हारे पास दूर दराज रास्तों से चलकर हज के लिए आएंगे। आप जरा ऐलान तो करें और फिर देखें लोग कैसे पहुंचते हैं। फरमाते हैं कि अब जो लोग दूर दराज इलाकों से एहराम बांधे हुए और तलबिया पढ़ते हुए लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहते हुए और पढ़ते हुए खींचे चले आते हैं, तो फरमाते हैं कि यह एक तलबिया जो है असल बुनियाद, ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उस पुकार का जवाब है जो उन्होंने ऐलान फरमाया था हज के लिए। तो अब जो भी जाते हैं लब्बैक कहते हुए, गोया उस ऐलान का जवाब देते हुए उस तरफ आशिकाना अंदाज में चलते हैं। आगे फरमाया, ले अशहदु मुनाफिअ लहुम, ताकि वो अपने फायदे की जगह पर हाजिर हो जाएं। सफर हज में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अहले ईमान के लिए दीनी और दुनियावी दोनों किस्म के फायदे भी रखे हैं। हज इस्लाम के अरकान में से एक अहम रुकन है, इसकी अदायगी में अजर व सवाब, ईमान, इखलास, बख्शिश, मगफरत और अल्लाह रब्बुल इज्जत की खुशनूदी और रजा, ऐसे रूहानी फायदे हासिल होते हैं। और दुनियावी तौर पर भी ये चूंकि बहुत बड़ा एक इज्तिमा होता है, इसमें और भी बहुत सारे फायदे होते हैं कि इस इज्तिमा में दुनिया भर के मुसलमान एक दूसरे से मिलते हैं, अपने मसाइल ज़ेर बहस लाते हैं, मुख्तलिफ उमूर पर गुफ्तगू होती है और एक दूसरे के तजर्बात से भी फायदा उठाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हज के सफर को बड़ा बाबरकत बनाया है, इसमें रूहानी फायदे भी रखे हैं और मादी फायदे भी रखे हैं। रूहानी लिहाज से इसका सबसे बड़ा फायदा तो यह है कि इससे जिंदगी भर के गुनाह मुआफ हो जाते हैं। हदीस शरीफ में आता है, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने अल्लाह के लिए हज किया और उसमें बेहयाई और गुनाह के कामों से बचा रहा तो वो हज से ऐसी हालत में वापस लौटेगा कि गोया वो अपनी माँ के पेट से आज ही पैदा हुआ है। दूसरा दीनी फायदा ये भी होता है कि हज करने से ईमान पर मुहर लग जाती है, अब इसके मुर्तद होने का खतरा टल जाता है। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके पास सफर हज का सफर करने के लिए जरूरी सामान मौजूद है, ज़ादे राह मौजूद है और उसके पास ऐसी सवारी भी है जो उसको बैतुल्लाह तक पहुंचाए और फिर भी वो हज न करे, तो फरमाया कि कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो यहूदी होकर मरे या ईसाई होकर मरे, यानी इस्तेताअत के बावजूद जो हज नहीं करता उसका ईमान खतरे में है और जो कर लेगा इंशाअल्लाह मामून व महफूज हो जाएगा। और दुनिया का सबसे बड़ा फायदा यह है कि इससे मोहताजगी दूर होती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हज के सफर और उमरा के सफर में यह खसूसियत रखी है कि इससे फक्र व फाका दूर होता है।
हदीस शरीफ में आता है, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रदियल्लाहु तआला फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हज और उमरा पै दर पै किया करो, क्योंकि ये दोनों फकर और मोहताजगी और गुनाहों को इस तरह दूर कर देते हैं जिस तरह भट्टी लोहे और सोने चांदी के मैल कुचैल को दूर कर देती है, और हज मकबूल का सवाब बस जन्नत ही है। यानी दुनिया में भी इस पर अल्लाह ताला का ये फजल होता है कि फकर फाका और मोहताजगी और परेशान हाली से निजात मिलती है और खुशहाली और इत्मीनान कल्बी की दौलत नसीब होती है, और आखरत में उसके लिए जन्नत के दुखूल का जरिया भी ये सफर बन जाता है। फरमाया कि हाजियों की आमद का एक मकसद ये भी है, वयज़कुरु स्मल्लाह फी अय्यामिन मालूमातिन अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम, कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अता करदा मवेशियों पर मालूम दिनों में अल्लाह का नाम जिक्र करें, यानी वहां पहुंच कर अल्लाह के नाम की कुर्बानी करें। भेड़ बकरी ऊंट और गाय जिनको मवेशी कहा जाता है, इन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुर्बानी के लिए मखसूस फरमाया है। ये जानवर उमरा हज किरान या हज तमत्तो के वक्त कुर्बान किए जाते हैं, और बाज़ों का दौरान हज या उमरा कोई ऐसी गलती हो जाती है जिस पर दम वाजिब होता है तो फिर भी जानवर ही कुर्बान करना पड़ता है। तो इसी के बारे में फरमाया कि मखसूस दिनों में अल्लाह के नाम पर जानवरों की कुर्बानी पेश करें। जब हाजी अरफात से लौटकर मुज़दलफा में क़याम करते हुए 10 ज़िलहज को मीना में पहुंचते हैं तो सबसे पहले बड़े शैतान को 7 कंकरियां मारते हैं, फिर कुर्बानी करते हैं। तो फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला की अता करदा जानवरों को उसके नाम पर कुर्बान करो, फकुलू मिनहा पस इसमें से खुद भी खाओ, व अतअमुल बाइस अल फकीर और हर गरीब और मोहताज को भी खिलाओ। हुजाज कराम तो वहीं पर हरम में ही हुदूद हरम में कुर्बानी करते हैं, लेकिन बाकी मुसलमान दुनिया के जिस गोशे में भी रहते हैं उन पर भी इन दिनों में कुर्बानी वाजिब होती है, और इन अय्याम को हम बकरईद का नाम देते हैं जिसे ईदुल अज़हा भी कहा जाता है। कुर्बानी का गोश्त घर में भी इस्तेमाल किया जा सकता है और गरीबों मोहताजों को भी खिलाया जा सकता है, जबकि नज़र का गोश्त जो मन्नत मानी गई थी, नजर मानी गई थी, या जो जानवर दम के तौर पर दिया गया था, तो ऐसे कुर्बानी के जानवर का गोश्त कुर्बानी देने वाला खुद नहीं खा सकता। 10वीं ज़िलहज को कुर्बानी करने के बाद हाजी अहराम खोल देते हैं और नहा धोकर आम कपड़े पहन लेते हैं। तो यहाँ पर यही तस्करा फरमाया कि कुर्बानी करने के बाद हजामत बनवाओ, ثُمَّ لِيَقْضُوا تَفَثَهُمْ फिर चाहिए कि वह अपनी मैल कुचैल दूर करें, क्योंकि अहराम के दिनों में हाजी साहबान साबुन इस्तेमाल नहीं कर सकते, न बालों में तेल लगा सकते हैं, न कंघी कर सकते हैं, न ही नाखून कटवा सकते हैं, मैल कुचैल जम जाता है। तो इसलिए फरमाया कि अब तुम नहा चुके हो, लिबास तब्दील करना है, हलाल हो चुके हो, लिहाजा नहा धोकर मैल कुचैल साफ करो, अब बालों में तेल भी लगा सकते हो, कंघी भी कर सकते हो, नए कपड़े भी पहन सकते हो। फरमाया इसके अलावा वलयूफू नुज़ूरहुम चाहिए कि अपनी नजरें भी पूरी करें। बाज लोग मन्नत मान लेते हैं कि अरकान हज की जब तकमील हो जाएगी तो हम नफल अदा करेंगे या रोजे रखेंगे या कोई और नेकी का काम करेंगे। तो फरमाया अगर कोई सही तौर पे मन्नत मान रखी है, कोई नजर मानी है, तो उसको पूरा करो। वाली यतवफू बिल बैतिल अतीक और चाहिए कि वो पुराने घर का तवाफ करें। पुराने घर से मुराद बैतुल्लाह ही है, और तवाफ से मुराद तवाफ ज्यारत है जो 10 तारीख को किया जाता है, और अगर कोई इंतहाई मजबूरी पेश आ गई है तो 11वीं और 12वीं तारीख तक मुअख्खर किया जा सकता है। अगर 12वीं तारीख तक भी तवाफ ज़ियारत न कर सका तो मर्दों पर तावान आएगा, यानी दम देना पड़ेगा, जानवर ज़बह करना पड़ेगा। अलबत्ता अगर औरत मजबूर है तो फिर पाक होने के बाद तवाफ वो कर सकती है। हज के 3 अरकान यानी अहराम, वकूफ अरफा और तवाफ ज़ियारत, इनके बगैर हज अदा नहीं होता, और तवाफ ज़ियारत हज का आखिरी रुकन है। इस तवाफ के करने पर
अहकाम मुकम्मल हो जाते हैं और एहराम मुकम्मल तौर पर खुल जाता है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको हज मकबूल और मबरूर नसीब फरमाए और बार बार अपने घर की ज़ियारत और जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रौज़े अक़दस की मकबूल हाज़री नसीब फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।